उसमें लीगल नोटिस सरकार को इन्होंने दिया। लेकिन उसके बाद पूरा एक साइकिल रिप्रेशन का आप कहें तो शुरू हुआ। सबसे पहले जो जॉइंट डायरेक्टर हैं नवलेंद्र कुमार जी, जो विमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के ही दिल्ली सरकार के हैं, वो एक भाषण देते हैं, एक स्टेटमेंट देते हैं, जो स्टेटमेंट में वो कहते हैं कि अब मुझे ये महिलाओं से कुछ डील नहीं करना, टर्मिनेट देम इमीडिएटली। हाउ मेनी टर्मिनेशंस हैव कम? 500 टर्मिनेशन मुझे अभी चाहिए। और ये महिलाओं ने लॉ में लीगली इन्होंने नोटिस दिया था कि हम जा रहे हैं, और जस्ट इनकी डिमांड्स थी। उसके बाद 11,000 महिलाओं को शो कॉज नोटिस मिलता है। और शो कॉज नोटिस क्या है? एकदम ए से लेके जेड तक आइडेंटिकल, कि आप काम पर नहीं आ रहे, आप रिपोर्ट नहीं कर रहे, आप काम पे आइए। ये लोग अपना जवाब देते हैं कि सर हम काम करना चाहते हैं, हम 20 साल से काम कर रहे हैं, तो मैं क्यों काम नहीं करना चाहूँगी? मैं तो करना चाहती हूँ। लेकिन 20 साल में अगर मेरा बिल्कुल पैसा बढ़ाया नहीं जाएगा, मेरा वेतन, तो मैं स्ट्राइक करने पे मजबूर हूँ, मैं मन से थोड़ी कर रही हूँ। उसके बाद एक पूरा दौर शुरू होता है, इनको टर्मिनेट किया जाता है, इनके टर्मिनेशन का, जिसमें बीच में एस्मा लगाया जाता है। जैसे ही स्ट्राइक को वो इलीगल करार करती है सरकार, स्ट्राइक को वर्कर्स अपने आप बंद कर देते हैं, और खुद यूनियन कहता है कि आप ज्वाइन बैक करिए, ड्यूटीज़ रिज्यूम करिए। लेकिन उसके बाद एक और इलीगैलिटी है। अब आप देखिए, महिलाएं हैं जो हमारे लिए रोज़ दौड़ धूप करती हैं। उसके बाद एक और इलीगैलिटी है, इनको कहा जाता है वापस आने के लिए एक अंडरटेकिंग दीजिए कि यू विल नेवर गो ऑन एनी स्ट्राइक इन फ्यूचर। हाउ इज दिस लीगल? यही सवाल हम लोग कोर्ट में भी पूछ रहे हैं। अंडरटेकिंग्स के बाद फिर भी टर्मिनेशंस होते हैं, और मास टर्मिनेशन, एन मास टर्मिनेशन ऑफ 900, ओवर 900 वर्कर्स एंड हेल्पर्स। और अभी ये केस दिल्ली हाई कोर्ट में चल रहा है। जब ये केस दिल्ली हाई कोर्ट में पेंडिंग है, तो बीच बीच में दिल्ली सरकार नोटिस निकालता रहता है, चीज़ लाता रहता है, कहता है कि हम नई बहाली कर रहे हैं। और ये सब के नोटिस को लेके हम लोग जब कोर्ट में गए, हमने कहा कि जब हमारा मैटर पेंडिंग है और हम इस बात को इस्टेब्लिश कर सकते हैं कि ये पूरा इलीगल टर्मिनेशन है, क्योंकि स्ट्राइक करने पे टर्मिनेट नहीं किया जा सकता, ये किस तरह का गुनाह है। और कानून खुद इस बात को कहता है, इतने सारे प्रेसिडेंट्स हैं कि अगर वर्कर स्ट्राइक पे जाएगा और वर्कर ने आपको पहले से नोटिस दिया है और वर्कर का जस्टिफाइड डिमांड है, आप उसको टर्मिनेट नहीं कर सकते। बहरहाल इनको, हम लोगों को कोर्ट में ये आश्वासन दिया जाता है कि फिर अभी जब तक ये मैटर चलेगा नई बहाली नहीं होगी। लेकिन बीच बीच में वर्कर के मोरल को डाउन करने के लिए, हैरेस करने के लिए ये सब चीज़ें अभी बहुत सब्जेक्ट है। सवाल ये पूछना नहीं जाना चाहिए कि आपके डेमोक्रेटिक नेशन के अंदर, इंडिपेंडेंट आज़ाद मुल्क के अंदर आज भी कुछ ऐसी महिलाएं हैं जिनको मात्र 8,000 रुपये में उनसे आप 8 घंटा भी नहीं 12 घंटा का काम कराएंगे। और अगर उसमें महिलाएं, जो कि ये महिलाएं मोस्टली या तो सिंगल मदर हैं या तो अपने घर का खुद सारा गुजारा चला रही हैं, अगर ये इसमें अपना वेतन बढ़ाने की मांग नहीं करेंगी, स्ट्राइक नहीं करेंगी, तो क्या करेंगी? और यही सवाल कोर्ट के सामने भी है और सरकार के सामने भी है कि अगर आप इतना प्रो विमेन और प्रो वर्कर्स की बात कर रहे हैं, तो अभी तक इस देश के दिल्ली शहर के अंदर आंगनवाड़ी महिलाएं जो हैं, वर्कर और हेल्पर, उनको वर्कर का दर्जा क्यों नहीं दिया गया? क्या ये वर्कर नहीं है? क्या ये मजदूरी नहीं कर रही? ये सवाल है। और ये केस अभी कोर्ट में जनवरी के अंदर इसका फिर से तारीख है। इसमें हम लोग होपफुल हैं दैट वी विल विन द केस। लेकिन एक चीज़ है कि सरकार को ये चाहिए, अभी भी वर्कर्स को पे नहीं किया, जो वर्कर्स को टर्मिनेट किया हुआ है उनका कोई पेमेंट नहीं आया, और वो पेमेंट जनवरी से पेंडिंग है, दिसंबर जनवरी से पेंडिंग है, अभी तक पैसा आया नहीं। बीच में उन्होंने स्ट्राइक की ही रीज़न की वजह से। और ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है, 2018 के अंदर दिल्ली चीफ मिनिस्टर इन वर्कर्स से मिलते हैं, इनको आश्वासन देते हैं और थोड़ा सा अमाउंट को इंक्रीज करने का बात भी कहते हैं, जो कि वो इंक्रीज डबल 2017 में इनकी स्ट्रगल की वजह से होता है। लेकिन वो भी आप कह सकते हैं एक टोकन अमाउंट उस समय में भी दिया गया। तो ऐसा नहीं है कि ये यूनियन जो है ये कोई
ऐसी यूनियन जिस तरह से पिक्चर बनाया जा रहा है कि इन्होंने कितना डंडा उठा लिया या तोड़ फोड़ कर ली,